بسم الله الرحمن الرحيم يستعين الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والسيد المرسلين نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد فأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفسه عن أبي الدرداء رضي الله تعالى عنه مرفوعا ما من رجلين تحابا في الله بظهر الغيب إلا كان أحبهما إلى الله أشدهما حبا لصاحبه حضرات اگرامی سلسلہ احادیث صحیحہ میں آج کی حدیث نمبر 3273 یعنی 70/3 راوی حدیث حضرت ابو الدرداء رضی اللہ تعالی عنہ ہیں وہ فرماتے ہیں کہ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جب دو مسلمان آدمی غائبانہ آپس میں اللہ کے لیے ایک دوسرے سے محبت کرتے ہیں تو ان دونوں میں سب سے زیادہ محبوب اللہ کے پاس وہ ہیں جو اپنے ساتھی سے زیادہ محبت کرتا ہے۔ حضرت گرامی، اس حدیث کا سیدھا سادہ پیغام یہ ہے کہ مسلمانوں کی آپسی بھائی چارگی ایک عظیم دولت ہے، بہت بڑی نعمت ہے۔ اللہ تعالیٰ نے اس نعمت کو نعمت کے لفظ سے ہی ذکر کیا ہے، اور آپسی انعاد، دشمنی، ہٹ دھرمی کو اللہ تعالیٰ نے ایک بہت بڑی آگ سے تشبیہ دیتے ہوئے فرمایا۔ سورہ آل عمران میں اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ دیکھو، کنتم علی شفا حفرۃ من النار، اے صحابہ اکرام، تم لوگ آگ کے دہانے پر پہنچ چکے تھے، فانقذکم منہا، اللہ تعالیٰ نے اس سے تم کو بچا لیا۔ کیسے بچا لیا؟ کہ تمہارے درمیان الفت، محبت ڈال دی، الفت اور محبت ڈال دی۔ اور یہ جو الفت اور محبت ہیں، اللہ نے کہا فألف بین قلوبکم فأصبحتم بنعمته اخوانا، تم اللہ کی نعمت سے بھائی بھائی بن گئے۔ تو اللہ تعالیٰ نے اس کو بہت بڑی نعمت سے تعبیر کیا کہ مسلمانوں کی آپسی بھائی چارگی یہ اللہ کی طرف سے بہت بڑی نعمت ہے، بہت بڑی دولت ہے۔ اور آپسی بھائی چارگی نہ ہونا تو گویا کہ یہ آگ کے دہانے پر پہنچنے کے برابر ہے۔ اور اس معنی میں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے حدیث میں بھی ذکر کیا کہ دیکھو، ایک مسلم سوسائٹی اور مسلم سماج کی ایک بہت بڑی پہچان یہ ہے کہ وہ آپس میں ایک دوسرے کے ساتھ الفت اور محبت سے رہتے ہیں، ملتے ہیں تو آپس میں ایک دوسرے کو سلام پیام کرتے ہیں، خیر خیریت دریافت کرتے ہیں، ایک دوسرے کے دکھ درد میں شامل ہوتے ہیں۔ اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، صحیح مسلم کی حدیث ہے، واللہ فی عون العبد ما کان العبد فی عون اخی، اللہ تعالی بندے کی مدد میں اس وقت تک لگا رہتا ہے جب تک ایک بندہ دوسرے بندے کی مدد میں لگا رہتا ہے۔ اگر ہمیں اللہ کی مدد چاہیے تو ہمیں چاہیے کہ اللہ نے موقع دیا تو اللہ کے بندوں کے ساتھ مدد کیا کریں، اللہ کے بندوں کے ساتھ اس نے سلوک کیا کریں تو اللہ کی مدد کے مستحق آپ ہو جائیں گے۔ مسلمانوں کی آپسی بھائی چارگی اور محبت، اس سلسلے میں ایک عظیم واقعہ آگے کی حدیث میں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ذکر کیا ہے کہ ایک آدمی اپنے گھر سے نکلتا ہے ایک مسلمان بھائی سے ملاقات کرنے کے لیے، مسلمان بھائی سے ملاقات کرنے کے لیے۔
रास्ते में अल्लाह ताला एक फरिश्ते को भेजता है, तिर्मिजी वगैरह की सही रिवायत है ये, और वो फरिश्ते इंसानी भेष पे आकर उस बंदे को बीच रास्ते में रोकता है और रोकने के बाद ये कहता है कि बताओ तुम कहां जा रहे हो। वो आदमी कहता है कि फुला बस्ती जा रहा हूं। क्यों जा रहे हो? वहां पर एक इंसान है उनसे मुलाकात करने के लिए। तो कहा कि मुलाकात करने के लिए तुम क्यों जा रहे हो? क्या वो तुम्हारे कोई रिश्तेदार हैं या तुम्हारे ऊपर उसका कोई बहुत बड़ा एहसान है, तुम्हारे ऊपर उसका कोई बहुत बड़ा एहसान है या तुम्हारा कोई रिश्तेदार है? तो कहा कि नहीं, ना वो मेरे रिश्तेदार हैं ना ही उसका मेरे ऊपर कोई बहुत बड़ा एहसान है कि मैं उसके लिए उससे मिलने जा रहा हूं। तो फिर उस आदमी ने, यानी फरिश्ते जो इंसानी भेष में आए थे, उन्होंने कहा तो फिर क्यों मिलने जा रहे हो? तो वो कहता है कि सिर्फ इसलिए कि मैं इस्लाम की खातिर उससे, अल्लाह की खातिर उससे मोहब्बत करता हूं, अल्लाह की खातिर मोहब्बत करता हूं और इसी मोहब्बत की वजह से मैं उससे मिलने जा रहा हूं। याद रखिए, ये जो ईमानी रिश्ता होता है, ये जो इस्लामी रिश्ता होता है, ये सबसे बड़ा रिश्ता है, सबसे बड़ा रिश्ता है। और बसावकात अपने खूनी रिश्तेदार से बढ़ के भी ये रिश्ता होता है। मैंने इससे पहले बारहा इस ताल्लुक से बताया है कि गजवाए बदर के मौके पर जब हजरत मुसअब बिन उमैर रजी अल्लाह तआला अन्हु या सुहैब रोमी रजी अल्लाह तआला अन्हु के भाई मुसलमानों के खिलाफ लड़ने के लिए आए थे, मुसलमानों के खिलाफ लड़ने के लिए आए थे, और वो कैदी बन गया, कैदी बन गया, सुहैब रूमी के भाई कैदी बन गया। तो उस वक्त एक मुसलमान सुहैब रूमी के भाई को रस्सी से बांध रहे थे और कैदी बना रहे थे, और सामने से हजरते सुहैब रूमी का गुजर हुआ तो उसका सगा भाई, तो उसके सगा भाई जो काफिर था, उनके सगा भाई जो काफिर था, उसने अपने भाई सुहैब रूमी को आवाज देते हुए कहा कि भाई मुझे बचा ले। तो उस मौके पर सुहैब रूमी ने कहा कि देखो, इस मुकाम पे तुम मेरे भाई नहीं हो, इस मुकाम पे तुम मेरे भाई नहीं हो, इस मुकाम पे ये मुसलमान मेरे भाई हैं, ये मुसलमान मेरे भाई हैं, क्योंकि यहां पर जंग चल रही है ईमान और कुफर की बुनियाद पर, इस्लाम और शिर्क की बुनियाद पर, और तू मुशरिकों की तरफ से आया हुआ है, लिहाजा तू यहां पर मेरा भाई नहीं है, घर में तू मेरा भाई होगा लेकिन यहां पर ये मुसलमान मेरा भाई है। और सुहैब रूमी ने कहा कि इसको कस के बांधो, इसको कस के बांधो, और ले जाकर अगर फिदिया देकर छुड़ाने की बात आए, मुआवजा लेकर अगर छुड़ाने की बात आए, भारी भरकम कीमत वसूल करना। क्यों? इसलिए कि इसकी मां बड़ी मालदार है। उन्होंने यह नहीं कहा कि मेरी मां बड़ी मालदार है, कहा कि इसकी मां बड़ी मालदार है, बहुत दौलत है, इसलिए तुम क्या करना, भारी भरकम कीमत वसूल करना। अल्लाह अकबर। देखो, ये सहाबा इकराम के आपसी जो अल्लाह ने कहा वल्लफ़ बैन कुलूबिहिम कुलूबिकुम, कि तुम्हारे दरमियान अल्लाह ताला ने उल्फत और मोहब्बत डाल दी है, यहां पर कौन सा रिश्ता था? बोलिए, ईमानी रिश्ता। ईमानी रिश्ता यहां पर मुकद्दम है खूनी रिश्ते के मुकाबले में। तो बसावकात खूनी रिश्ते के मुकाबले में ईमानी और इस्लामी रिश्ता मुकद्दम होता है, ये सबसे बड़ा रिश्ता होता है। और अल्लाह ताला इसके ताल्लुक से बड़ा पूछेगा, अल्लाह ताला पूछेगा कि देखो मेरा एक मुसलमान भाई, अल्लाह कल रोजे कयामत कहेगा कि मैं बीमार था तूने यादत की, मैं भूखा था तूने मुझे खिलाया पिलाया। वो बंदा कहेगा अल्लाह तू कहीं बीमार होता है, तू प्यासा होता है, तू तो अरहमुर रहीमीन, तू तो हर आयब से पाक है। तो उस वक्त अल्लाह कहेगा कि देख, मेरा एक बंदा भूखा था, तू अगर उसको खिलाया होता आज पाया होता। मेरा एक बंदा बीमार था, प्यासा था, तू अगर वहां गया होता, उसकी आदत की होती, उसको खिलाया पिलाया होता, आज तू पाता। तो देखो, ये अल्लाह पूछेगा, ये नहीं कहा कि रिश्तेदार, रिश्तेदार हो तो फिर वो डबल हक बन जाता है अगर मुसलमान हो तो, लेकिन रिश्तेदार अगर मुसलमान नहीं है, एक मुसलमान जो रिश्तेदार नहीं है उससे बढ़ के इसका हक बनता है।
लिहाजा हमें और आपको चाहिए कि इस्लामी भाईचारगी, इस्लामी उल्फत और मोहब्बत, इसको परवान चढ़ाना चाहिए, इसको आगे बढ़ाना चाहिए। और आज के हमारे इस वतन अजीज में, हमारे इस वतन अजीज में आज मुसलमान अगर मुसलमान के काम ना आए तो कौन आएगा? बोलो कौन आएगा? आज हर एतबार से मुसलमानों के दरपे हैं, सफाई हस्ती से मिटाने की कोशिशें हो रही हैं। ऐसे माहौल में हमें चाहिए कि एक मुसलमान मुसलमान के काम आए। प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का तरीका देखिए, जब आप हिजरत करके मदीना तशरीफ लाए, हिजरत करके मदीना तशरीफ लाए तो उस वक्त देखिए बहुत सारे काम थे, बहुत सारे मसाइल थे, बहुत सारी तकलीफें थीं, लेकिन आपने सबसे पहला मसला जो हल किया, मुसलमानों के दरमियान ब्रदरहुड कराया, भाईचारा कराया। एक महाजिर और एक अंसार को पकड़ा और कहा कि देखो ये तुम्हारा भाई है, बताइए कौन सा भाई था? वो दीनी भाई, ईमानी भाई, इस्लामी भाई था। कहा कि देखो तुम जो खाते हो इसको खिलाओ, तुम जो पहनते हो इसको पहनाओ। और सुभान अल्लाह, सहाबा इकराम ने, अंसार ने जो उस मौके पर मदद की है और उनका ये लकब पड़ गया अंसार, कि तारीख में शायद ऐसे कोई कुर्बानी दे सकता है, कोई सगा रिश्तेदार नहीं है। ईमानी और दीनी रिश्ते की बुनियाद पर घर ले जाते हैं बाज, और उनमें से कहते हैं कि देखो ये मेरे दो जमीन है, तुम में इसमें से इनमें से जो तुम्हें पसंद है वो कहो, मैं तुम्हारे नाम रजिस्टर कर देता हूं। ये मेरे घर है, दो घर हैं, एक तुम्हारे नाम दे देता हूं। और उससे बढ़ के आगे उन्होंने ये कुर्बानियां दी, कहा कि देखो मेरी दो बीवियां हैं, इनमें से जो तुम्हें पसंद है वो कहो, मैं इसको तलाक देता हूं, इद्दत गुजारने के बाद तुम उससे शादी कर लेना। अल्लाहू अकबर। इसीलिए हिजरत की कुर्बानी को तारीख इस्लाम में सबसे बड़ी कुर्बानी गर्दाना गया है, अजीम कुर्बानी है ये भाईचारगी। और उसी उल्फत और मोहब्बत की बुनियाद पर इस्लामी समाज और सोसाइटी गोया के आगे बढ़ी, फली फूली, पुरसुकून रही, और उसकी बरकतों की वजह से काफी दूर तक ये मामला पहुंचा। आज मुसलमानों में इस बात की कमी है, आज मुसलमानों में इस्लामी भाईचारगी की बहुत ज्यादा कमी है। आज मुसलमान आपस में दस्तगिरेबान है, एक दूसरे को काटने के पीछे दरपे हैं, एक दूसरे को नुकसान पहुंचाने के दरपे हैं, और दूसरे तो दूर की बात है, खुद करीबी और सगे रिश्तेदार ही अपने रिश्तेदार के पीठ में छुरा चुभ घोंप रहे हैं और उनको नुकसान पहुंचाने की कोशिश होती है। और आज याद रखिए, इस मुल्क में भी मुसलमानों ने हुकूमतों को खोया तो मीर जाफर और मीर सादिक जैसे मुनाफिकों की वजह से, अपने ये घर के भेदी है जिन्होंने लंका ढाया था। और याद रखिए ऐसे आस्तीन के सांप आज मुसलमानों में भी बहुत हैं। दुआ रब्बुल आलमीन से अल्लाह तबरक तआला हमें और आपको इस्लामी भाईचारगी को परवान चढ़ाने, फरोग देने की तौफीक अता फरमाएं। آمين وآخر دعوانا الحمد لله رب العالمين سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك وصلى الله على نبينا محمد